एक पेड़ के नीचे खेलते खेलते तोते का छोटा बच्चा गड्ढे में गिर गया। ये देखकर तोता बहुत परेशान हो गया और डर के मारे जोर जोर से चहचहाने लगा। वो तुरंत अपने दादा के पास गया और सारी बात बता दी। दादा बिना देर किए पेड़ के पास पहुंचे। अपनी समझदारी और मेहनत से उन्होंने गड्ढे में फंसे छोटे तोते को सुरक्षित बाहर निकाल लिया। बच्चा बच गया और सभी बहुत खुश हुए। तोता के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब कर दो।